ये लो, एक तो खा लो और दूसरा छुपा देते हैं, नहीं तो वो हिमांशी आके खा जाएगी। ठीक है। ये देखो आ गई। मामी मामी मुझे भी चिप्स चाहिए। मैं कहाँ से दूं, है ही नहीं मेरे पास, और एक ही पैकेट था बस। जाओ खेल लो। मम्मा दूसरा पैकेट भी दे दो, मैं बाहर जाके खाऊंगी। ठीक है अनाया, ये ले, और उससे छुपा के खाना। ये लो हिमांशी दीदी, आप भी चिप्स खा लो। थैंक यू अनाया।